यह है दोस्तों बोट कंपनी का रोकर्स 245 V2 और इस ब्लूटूथ हेडफोन में आप देखिए दोनों साइड के जो वायर्स हैं वायर्स पूरे डैमेज हैं, जिस वजह से इसके जो दोनों स्पीकर्स हैं दोनों स्पीकर्स में जो साउंड है साउंड आना बंद हो गई है। अदरवाइज़ ये जो ब्लूटूथ हेडफोन है ये यहाँ पर ऑन ऑफ हो रहा है। आप देखिए यहाँ पर मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, ये देखिए ऑन ऑफ हो रहा है। तो इस ब्लूटूथ हेडफोन को हम कैसे रिपेयर कर पाएंगे आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, इस हेडफोन को हमें ओपन करना है। और दोस्तों इस ब्लूटूथ हेडफोन को ओपन करने के लिए हमें क्या करना है, आप देखिए साइड से यहाँ पर इसका जो सर्किट बोर्ड है ये ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। आप देखिए इसमें जो लॉक्स हैं लॉक्स दी हुई हैं, तो इसकी लॉक्स हम निकाल देते हैं यहाँ से। इस तरह से इसका ये जो सर्किट बोर्ड है ये काफ़ी आसानी से ओपन हो जाएगा, देखिए आप। और चलिए इसका जो दूसरा साइड है दूसरी साइड से भी इसे ओपन कर लेते हैं हम। देखिए यहाँ पर ये देखिए इस तरह से इसका जो बैटरी वाला सेक्शन है ये यहाँ से भी ओपन हो जाएगा, देखिए। तो इस साइड से भी इसके जो वायर्स हैं ये यहाँ से निकल गए हैं, देखिए। तो चलिए इसको हम बाद में रिपेयर करेंगे यहाँ से। अभी हमें रिपेयर करना है इसका ये जो सर्किट बोर्ड से इसको रिपेयर करना है। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों वायर यहाँ से कटा हुआ है इसका, तो हमें क्या करना है, यहाँ से इसके वायर्स को पूरा ही कट कर लेना है इस तरह से। और इसके अंदर का ये जो वायर है ये निकाल देना है। देखिए अंदर का वायर मैंने निकाल दिया है। और अब क्या करना है कि इसकी ये जो रबर आप देख रहे हैं इसके अंदर जो रबर है इस रबर को हमें पहले रिमूव करना है। ये देखिए रिमूव कर लेते हैं रबर को, किस तरह करेंगे वो आप देख लीजिए। तो यहाँ देखिए दोस्तों कोई भी नुकीली चीज़ से इसकी ये जो रबर है इस रबर को हमें निकाल लेना है इस तरह से, देखिए आप। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर की ये जो रबर थी ये रबर सारी हमने क्लीन कर ली है, देखिए आप अच्छे से। अब हमें करना क्या है कि सिंपली ये जो रबर है इस रबर को हमें इस कैप के अंदर डाल देना है पहले। ये देखिए दोस्तों इस तरह से हमने इसको डाल दिया है इसकी ये जो रबर है। और अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर इसकी जो वायर्स हैं पहले वायर्स को यहाँ पर निकाल देना है, देखिए। ये देखिए दोस्तों जो वायर्स है वायर्स भी निकल गया है यहाँ पर, देखिए। और अब क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर। और हमें करना क्या है कि यहाँ पर थोड़ी इंस्टेंट ग्लू डाल देना है ताकि ये निकले नहीं इसकी ये जो रबर है। तो देखिए इंस्टेंट ग्लू लगा देते हैं हम यहाँ। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ये फिक्स हो गया है, ये देखिए। और अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि इसका जो वायर है वायर पर लगाएंगे पहले सोल्डरिंग। देखिए दोस्तों वायर पर सोल्डरिंग लगाने के बाद अब कंटिन्यूटी जो टेस्टर है हमारा, इस कंटिन्यूटी टेस्टर से हमें इस स्पीकर को चेक करना है। स्पीकर तो ख़राब नहीं है, तो देखिए आप, ये देखिए स्पीकर एकदम ओके है, यहाँ पर देखिए रीडिंग आ रही है। तो चलिए अब इसके जो वायर्स हैं एक्स्ट्रा वायर इनको यहाँ पर करेंगे हम कट। अब वायर कट करने के बाद और इसका जो सर्किट बोर्ड है इस सर्किट बोर्ड पर लगाएंगे हम सोल्डरिंग। तो आप देखिए इस सर्किट बोर्ड पर ये एक हल्की सी ग्लू टाइप की लगी होती है, तो इस ग्लू को आपको रिमूव करना है आराम से किसी भी नुकीली चीज़ से। इस ग्लू को रिमूव करने के बाद ही जो सोल्डरिंग है वो सोल्डरिंग कर पाएंगे।
यहाँ से हमने इसकी जो ग्लू है ग्लू हटा दी है। चलिए अब इसके जो वायर हैं वायर को डिसोल्ड कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसके जो वायर्स हैं वायर्स हमने यहाँ पर सोल्डिंग कर दी हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से। तो इस साइड का जो स्पीकर है इसका काम कंप्लीट हो गया है। चलिए इसको पहले फिट कर देते हैं हम पहले जैसा। और इसके बाद दोस्तों इसका ये जो कैप है ऊपर का, इस कैप को लगाएंगे हम। देखिए तो ये लगा दिया है मैंने इसका ये जो कैप है। और अब दोस्तों इसका ये जो बैटरी वाला सेक्शन है, इसका बैटरी वाला सेक्शन भी हम पूरा ओपन कर लेते हैं। देखिए अब इसका जो बैटरी वाला सेक्शन है ये भी ओपन हो गया है। और इसकी जो बैटरी है तो बैटरी को भी हम निकालेंगे। और आप देखिए यहाँ पर एक स्ट्रैप लगा हुआ है इसमें वायर सोल्डरिंग का, तो इस स्ट्रैप को हम निकालेंगे। बट उससे पहले हमें क्या करना है, यहाँ से इसके जो वायर्स हैं वायर्स को करना है कट। ये देखिए इस तरह से। और इसमें भी सेम प्रोसेस हमको वही करनी है। यहाँ से हमने इसको कट करने के बाद आप देखिए इसका ये जो वायर है ये वायर निकालने के बाद हमें दोस्तों क्या करना है कि एक कोई भी नुकीली चीज़ से इसका ये जो रबर है इस रबर को पहले पूरा निकाल के क्लीन कर देना है। इस तरह से देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों इस तरह से ये जो रबर है इस रबर को आपको निकालना है। ये देखिए तो देखिए दोस्तों स्क्रू ड्राइवर से मैंने इसको अंदर की साइड पुश करके और इसका ये जो रबर है ये रबर निकाल दिया है सारा। देखिए और अब ये जो कैप है आप देखिए एकदम ये क्लीन हो चुका है यहाँ से। ये देखिए तो अब सिंपली क्या करना है कि ये वाला जो वायर है इस वायर को हमें डालना है इस कैप के अंदर। तो चलिए डाल देते हैं यहाँ पर। देखिए तो ये यहाँ पर आ गया है इसका ये जो रबर है। ये देखिए तो ये आ गया है दोस्तों यहाँ तक। और यहाँ पर भी हमें सेम चीज़ ही करनी है। वायर डालने के बाद इसका अंदर का जो वायर है अंदर वाला वायर हमको यहाँ पर निकाल देना है। देखिए इस तरह से मैं निकाल रहा हूँ, वो देख लीजिए आप। ये देखिए तो इसका ये जो अंदर वाला जो तार है ये भी हमने निकाल दिया है। और वायर डालने के बाद दोस्तों इस पर भी हमें जो सोल्डरिंग है सोल्डरिंग कर लेनी है दोनों साइड जो वायर्स हैं उन पर। और वायर पर सोल्डरिंग लगाने के बाद हमें ये वाले स्पीकर को भी चेक करना होगा स्पीकर ठीक है या नहीं। तो देखिए आप स्पीकर एकदम ओके है। स्पीकर में से जो साउंड है साउंड भी हमको सुनाई दे रहा है। और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा वायर है एक्स्ट्रा वायर को हमें कट करना है इस तरह से। और इस वायर पर सोल्डरिंग लगाने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि यहाँ पर भी इंस्टेंट ग्लू लगानी है। तो चलिए वो भी हम लगा देते हैं। इस वाले पर मैं लगाना भूल गया था। इंस्टेंट ग्लू भी लगा दी है मैंने। और अब आप देखिए दोस्तों इसकी ये जो बैटरी है बैटरी के नीचे आप देखिए ये एक पीसीबी यहाँ पर दी हुई है। इस पीसीबी पर हमें इसके जो वायर्स हैं वायर्स को सोल्डरिंग करना है। सबसे पहले इस पीसीबी पर भी ये जो ग्लू है इस ग्लू को हमें क्लीन करना है। ये देखिए ये देखिए ग्लू क्लीन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन से ये जो एक्स्ट्रा वायर आपको दिख रहे हैं इनको डिसोल्ड करना है। ये देखिए वायर तो हमने डिसोल्ड कर लिए हैं। चलिए अब इसके जो मेन वायर है मेन वायर को सोल्डरिंग करते हैं। देखिए ये देखिए जो दोनों वायर हैं दोनों वायर सोल्डरिंग हो गए हैं। चलिए अब इसकी जो बैटरी है बैटरी को करते हैं फिट। दोस्तों यहाँ पर इसकी जो बैटरी है बैटरी भी हमने फिक्स कर दी है। अब इसको यहाँ पर फिट कर देते हैं पूरा कंप्लीट। तो ये दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। और कंप्लीट होने के बाद दोस्तों अब देखिए यहाँ पर इसकी जो रबर है रबर काफ़ी यहाँ पर मेल्टी दिख रही है।
तो इसको हम थोड़ा क्लीन भी कर लेते हैं। क्लीन करने के बाद इसकी जो टेस्टिंग है वो मैं आपको करके दिखाऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए। और यहाँ पर क्लीनिंग करने के लिए दोस्तों इसमें हम पेट्रोल का ही यूज़ कर रहे हैं, देखिए आप। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो ब्लूटूथ हेडफोन है ये कंप्लीट हो गया है, आप देखिए। अब इसके ये जो दोनों वायर्स हैं, वायर्स हमने काफ़ी बढ़िया तरीके से कंप्लीट कर दिए हैं और इसको क्लीन भी कर दिया है। अब इसका ये जो वायर है ये मेल्टी भी नहीं दिख रहा है। तो चलिए अब इसको दोस्तों हम टेस्ट करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए पावर ऑन हो गया है, ये देखिए। चलिए अब इसको अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसका जो मॉडल नंबर है वो हम सर्च करते हैं। तो ये देखिए आप, नाम लिखा आ गया है यहाँ पर, रॉकर्स 245 V2। चलिए इसको कनेक्ट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों कनेक्ट हो गया है। चलिए यहाँ पर कोई साउंड प्ले करते हैं। वॉल्यूम बढ़ा लिया है मैंने। और अब दोस्तों एक एक करके जो इसके दोनों स्पीकर्स हैं, दोनों स्पीकर का जो साउंड टेस्ट है वो मैं आपको करवा देता हूँ। तो पहले इस स्पीकर का साउंड टेस्ट करते हैं। तो ये स्पीकर एकदम वर्क कर रहा है परफेक्टली। चलिए अब जो दूसरे स्पीकर है ये भी चेक करते हैं। तो दोस्तों ये जो बोट का ब्लूटूथ नेकबैंड था इसको हमने रिपेयर कर दिया है। और इसको रिपेयर करने में ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, क्योंकि ये वाला जो मॉडल है ये यहाँ से दोस्तों ओपन हो जाता है साइड से। और आपको ऊपर साइड से इसका जो रबर है, रबर निकालने की आपको ज़रूरत नहीं है। इसके नॉर्मली ये जो कैप है इनको ओपन करके आप इनको रिपेयर कर सकते हैं। तो जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएँ। तो मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।